lesson other assignment operations or assignment expressions. First one, program 1, program 2. First one about program 1. In that case, identify types of operations. Is it assignment or initialization? Assignment, because x ka declaration already performed. Chuka uske baad apply kiye some assignment operations by following assignments, increment or decrement operations. In that one, initially, first of all, allocating memory space for variable x. Allocating memory space for variable x with initial value of x is 1. Concentrate on this expression. In that case, pre operation bhi perform kiske saath ho raha hai? With x. Post operation bhi kiske saath apply hua hai? X. Assignment bhi apply kiske liye ho raha hai? With x. To tino hi operation x ke respect mein perform karana hai. Means pre bhi x ke saath perform kara huye, post bhi x ke saath, and also assignment. Then assignment rule ke according sabse pehle mark karoge list of or sequence of operations pre assignment post. सबसे पहले apply करेंगे pre के केस में total pre कितने count हो रहा, only 1 times. In which variable x, तो x में 1 time increment करें, now x becomes 2. After that assignment के according x के सारे occurrence replace किस हो जाएंगे, its initial value. In that case इसका मीनिंग क्या होगा, as 1 x equals to x plus plus is replaced by current value of x which is 2, multiply plus plus x is also replaced by current value of x which is also 2, like that. Then 2 multiply by 2 is 4, now x is initialized by 4, x becomes 4. आप मिस x में प्री भी परफॉर्म कर चुके, प्री के अकॉर्डिंग x का वैल्यू क्या चुका था 2, उसके बाद परफॉर्म किया असाइनमेंट, तो असाइनमेंट के अकॉर्डिंग x के सारे ऑक्रेंस x के करंट वैल्यू से रिप्लेस किए थे 2 2. नाउ 2 मल्टीप्लाई बाय 2 बिकम्स 4, देन असाइनमेंट 4 इज असाइन टू द x, नाउ x बिकम्स 4. आफ्टर दैट पेंडिंग ऑपरेशन इज पोस्ट ऑपरेशन कितनी बार, ओनली 1 टाइम इन x. जब पोस्ट ऑपरेशन अप्लाई करें तो x का करंट वैल्यू क्या फाउंड हो रहा, ऑलरेडी 4 में 1 से इंक्रीमेंट करना, 4 x बिकम्स 5. दिस इज द फाइनल वैल्यू ऑफ x. नाउ प्रिंटेड वैल्यू ऑफ x इज, प्रिंट क्या हुआ इस केस में, प्रिंट ऑफ x, x इज 5, देयरफॉर आउटपुट इज आल्सो 5, मींस इन केस ऑफ असाइनमेंट. क्लियर? अब सेम इज सेकंड एक्सप्रेशंस. अगेन सेकंड एक्सप्रेशन के केस में भी परफॉर्म क्या हो रहा है, ऑपरेशंस किस फॉर्म में, असाइनमेंट और इनिशियलाइजेशंस अकॉर्डिंग टू असाइनमेंट रूल्स. असाइनमेंट रूल्स के अकॉर्डिंग जब सेम एक्सप्रेशन अगेन सॉल्व करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल 1 by 1 declaration of x and y, x is initialized by 5, y is also initialized by 5. What is the current value of x? X is 5. What is the current value of y? Y is also 5. After that solving that expressions, means sare expression 1 by 1 solve karenge. In that case again apply karenge same rules, perform all pre assignment and post. First of all, pre. How many pre are there? Only 1 pre increment. Which variables? Pre increment किसके साथ perform रहा है? X के साथ और Y के साथ. In Y. Y के केस में initially सबसे पहले pre apply हुआ, तो pre के according जब Y में increment करना, Y becomes 6. This is the value after pre. Pre के बाद second operation क्या? Assignment. Assignment X में हुआ, तो X के केस में जब इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करेंगे तो x प्लस प्लस के प्लेस पर x का वैल्यू रिप्लेस करेंगे, प्लस प्लस y के प्लेस पर करंट वैल्यू ऑफ y. x का वैल्यू क्या करंटली 5. नाउ x प्लस प्लस इज रिप्लेस्ड बाय 5 प्लस, देन y के प्लेस पर रिप्लेस करें वैल्यू ऑफ y. y ऑलरेडी 6 हो चुका है बिकॉज ऑफ प्री इंक्रीमेंट. फाइनली इसका रिजल्ट क्या है, 5 प्लस 6 इज 11. 11 इज असाइन टू द वेरिएबल x. नाउ x गॉट 11. नेक्स्ट वन प्री असाइनमेंट. नेक्स्ट पेंडिंग ऑपरेशन क्या है,
पोस्ट ऑपरेशन, पोस्ट के अकॉर्डिंग, पोस्ट किस में परफॉर्म हो रहा है, एक्स में और वाई में, वेरिएबल एक्स, एक्स में जब पोस्ट इंक्रीमेंट अप्लाई करें ना, एक्स बिकम्स अगेन 12, क्लियर। नेक्स्ट वन, फर्स्ट एक्सप्रेशन के लिए तीनों ऑपरेशन कंप्लीट हो चुके हैं, आप सॉल्व किस करें, सेकेंड एक्सप्रेशन, सेम रूल्स फॉलो फॉर सेकेंड, इन दैट केस हेयर प्लस प्लस एक्स, चेंज इट प्लस प्लस एक्स, इन दैट केस अगेन परफॉर्म ऑल प्री, हाउ मेनी प्री आर देयर, ओनली वन प्री ऑपरेशन इन विच वेरिएबल, वेरिएबल एक्स। तो सबसे पहले एक्स के साथ प्री इंक्रीमेंट अप्लाई करेंगे, प्री इंक्रीमेंट के अकॉर्डिंग एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी फाइनली 13। आफ्टर दैट देन सेकेंड ऑपरेशन इज असाइनमेंट, असाइनमेंट के अकॉर्डिंग y के ऑक्रेंस किससे रिप्लेस करोगे, करंट वैल्यू ऑफ y, और x का ऑक्रेंस रिप्लेस करें करंट वैल्यू ऑफ x, y का करंट वैल्यू 6 फाउंड हो रहा है देयरफॉर इट इज रिप्लेस्ड बाय 6, x का करंट वैल्यू 13 फाउंड हो रहा है देयरफॉर इट इज रिप्लेस्ड बाय 13, 13 प्लस 6 इज बिकम्स 19, फाइनली y बिकम्स 19। इस ऑपरेशन के बाद y में क्या आंसर हुआ 19, आफ्टर असाइनमेंट देन पोस्ट, एक्सप्रेशन के पोस्ट ऑपरेशन में पोस्ट किस में हुआ है, वेरिएबल वाई में, हाउ मेनी टाइम्स, ओनली वन टाइम्स, वाई में अगेन वन टाइम इंक्रीमेंट करें, नाउ वाई बिकम्स 20, फाइनल वैल्यू ऑफ एक्स इज 13, फाइनल वैल्यू ऑफ वाई इज 20, देन प्रिंट एफ के अकॉर्डिंग डिस्प्ले क्या हुआ 13 एंड 20, दिस इज द आउटपुट ऑफ दैट एक्सप्रेशन अकॉर्डिंग टू असाइनमेंट रूल्स, क्लियर।